जैसा कि तुम लोगों को नहीं पता होगा कि मैं दिन प्रतिदिन गरीब होता जा रहा हूँ और जो घर में मैं रहता हूँ ये घर किराए का है और मैंने 2 महीने से इसका किराया नहीं दिया है और कहीं ना कहीं से मेरे को पैसों का इंतजाम करना पड़ेगा। और तभी मेरे फोन में एक पोस्टर आता है कि भाई हमारे शहर में लॉन्ग जंपिंग का कंपटीशन होने वाला है और जो जीतेगा उसे मिलेगा 1 करोड़ रुपए। जिसके बाद मैं तुरंत ही कंपटीशन में रजिस्टर कर लेता हूँ और उसके बाद मैं प्रैक्टिस करने के लिए चला जाता हूँ और मैं 2 से 3 बार प्रैक्टिस भी करता हूँ। उसके बाद डेट भी आ जाती है। उसके बाद मैं सीधा तैयार होकर लोकेशन की तरफ निकल पड़ता हूँ। लेकिन मेरे भाई तुम में से जितने भी बंदे अभी तक लाइक नहीं किए हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब याद से कर देना, क्योंकि बिना बोले तुम लोग करने वाले तो हो नहीं। और मैं थोड़ी देर में लोकेशन पे पहुंच जाता हूं और मेरी चांस भी आ जाती है और भाई कितना लंबा है। उसके बाद मैं बिना कुछ सोचे समझे जंप कर देता हूं और भाई ये इतना ही नहीं, अरे दादा हड्डियां टूट गई यार। अब तो